दोस्तों, ये बच्चा इस संदूक को लेकर आता है और संदूक में इस बच्ची को उठाकर रख देता है। फिर ये संदूक को बंद करके उसके ऊपर टेप मारने लगता है। फिर ये बच्चा संदूक पर टेप मार देता है। उसके बाद ये बच्चा संदूक को लेकर चला जाता है और इस सुनसान जगह पर आकर संदूक को कुआं में फेंक देता है और फिर जल्दी से घर आ जाता है। तभी ये लड़का चारपाई पर देख कर कहता है, मेरी बच्ची कहाँ गई? अभी तो यही सुलाकर गया था मैं। फिर ये अपनी बच्ची को ढूंढने लगता है, लेकिन इसे बच्ची मिलती नहीं है। फिर ये इस बच्चे को बुलाता है और कहता है, तुम्हारी बहन कहाँ गई? तुमने देखा है? तब ये बच्चा कहता है, मुझे नहीं पता कहाँ गई। तो ये लड़का कहता है, चुपचाप सही बता, तू ही घर पर था, कहाँ छोड़कर आया है उसे? तब ये बच्चा कहता है, पापा मुझे नहीं पता सच्ची मैं। तब ये लड़का कहता है, झूठ मत बोल, तू ही उठाकर ले गया है उसे। तो ये बच्चा कहता है, हाँ मैं ही ले गया था, मैंने उसे संदूक में बंद करके कुआं में फेंक दिया। तब ये लड़का कहता है, कहाँ फेंक कर आया है उसे? उसके बाद ये बच्चा इसे यहाँ ले आता है। फिर ये लड़का बच्ची को कुआं में से निकाल लेता है और घर आ जाता है। फिर ये बच्चे से कहता है, बताओ तुमने ऐसा क्यों किया था? लेकिन अब बच्चे ने जो बताया उससे पहले बजरंग बली जी का नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखना। फिर ये बच्चा कहता है, जब से ये पैदा हुई है आप इसे ही प्यार करते हो, मुझे नहीं